अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आई एम योर होस्ट अहमद हसन एंड यू आर वाचिंग डेली प्राइस आइडिया यूट्यूब चैनल। फ्रेंड, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे, खुशबाश होंगे, फिटवाट होंगे। आज की इस वीडियो में हमारे पास बिहाड़ी से करण और अर्जुन दोनों आ चुके हैं। दोनों भाई हैं और इनका नाम फरहान भाई है, उनका नाम असद भाई है। इन्होंने हमसे एक पीसी रेडी करवाया, पहले भी 3 से 4 पीसी हमसे ये बाय कर चुके हैं। तो ये चौथा पीसी इनका जा रहा है इधर से। ये इनका पर्पस बेसिकली जो है वो एडिटिंग रेंडरिंग का पर्पस है इनका। इस पर्पस के लिए उन्होंने आगे हमें स्पेक्स बताई, उस हिसाब से हमने उनको पीसी सजेस्ट किया है कि ये वाली स्पेक्स आपके लिए ठीक है। तो वही स्पेक्स आपको बताते हैं कि हमने इनको क्या रेट दिया है और इसकी क्या स्पेसिफिकेशन, इसके अंदर कितनी हार्ड है, कितनी रैम है, कौन सा प्रोसेसर है, कौन सा ग्राफिक कार्ड है, मदरबोर्ड कौन सा लगाया है, कूलर कौन सा लगाया है, सप्लाई कौन सी लगाई है, कितने वाट की लगाई है और इसकी परफॉर्मेंस कैसी रहेगी और ये कौन कौन से काम कर सकता है। तो वीडियो के अंत तक लाजमी देखें। इसके अलावा स्पेक्स की मैं आपको प्राइसेस भी बता दूंगा साथ में, और ओवरऑल इसकी प्राइस भी बता दूंगा। इसमें से तकरीबन 90% जो प्रोडक्ट्स हैं वो हमने न्यू के अंदर इस्तेमाल किए हैं, और तकरीबन ग्राफिक कार्ड ये मेरे ख्याल से जो कि या हार्ड होगी जो हमने यूज़ के अंदर इस्तेमाल की है। तो पूछते हैं सबसे पहले अपना असद भाई से, फरहान भाई से, कि इनका एक्सपीरियंस हमारे साथ कैसा रहा है और ये क्या सजेस्ट करते हैं आप लोगों को। आप इनकी ज़ुबानी सुन सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम गाइस हमारे साथ इनके साथ एक्सपीरियंस बहुत ज़्यादा अच्छा रहा। आप भी इनसे पीसी बनवाएं, बहुत ही अच्छा बिल्ड करके देते हैं और बहुत ज़्यादा ही अच्छी प्राइस में। जो जो हमने इनसे आइटम कही थी, मतलब कि जो जो मतलब ये ग्राफिक कार्ड वगैरह, प्रोसेसर वगैरह, उन्होंने उनसे भी अच्छे लगा के दिए हैं और अच्छी प्राइस में लगा के दिए हैं। और इतना अच्छा बिल्ड है जो हमारा अब तक रहा है, बहुत ही अच्छा रहा है और हमने बहुत अच्छा इनसे बिल्ड मतलब ये करवाया है और बहुत ज़्यादा हमें अच्छा लगा इनसे साथ बिल्ड करवा कर। और रेट कैसा लगा? हमें रेट बहुत ज़्यादा अच्छा लगा आपके, बहुत ज़्यादा आपकी सबसे मार्केट में जो ज़्यादा बिल्ड थे, मतलब कि प्राइस की बहुत अच्छी थी आपकी। अगर कोई पीसी लेना चाहता क्या सजेस्ट करेंगे? आप इनके पास आएँ, बहुत ही अच्छे लोग हैं ये, और इनसे आप बिल्ड करवा सकते हैं बिल्ड। और किस पर्पज़ के लिए लिया आप? एडिटिंग के लिए हमने ये पीसी लिया है और बाय किया, और इनके अंदर हम गेमिंग भी खेल सकते हैं और एडिटिंग भी कर सकते हैं। कौन कौन से? अस्सलाम वालेकुम गाइस, वी आर बैक इन अनदर वीडियो। सो यार, पहले ना हमने इनसे 3 पीसी बनवा लिए हैं ऑलरेडी। तो इनका प्राइस, एवरीथिंग, क्वालिटी इतनी अच्छी है, तो इसलिए हम चौथा बनवा रहे हैं। बिकॉज प्राइस इनका बहुत ही अच्छा होता है और क्वालिटी भी बहुत अच्छी देते हैं। लाइक अगर आप थोड़ा बजट भी लेके आते हो, आप अच्छी चीज़ लेके जाओगे, ये इतने भाई अच्छे हैं कि आपको तावन करके आपके बजट में आपको अच्छी चीज़ दे सकते हैं। ठीक है, तो आपको मैं सजेशन दूंगा कि यार आप इनसे ही बनवाएं। बिकॉज इनका मार्केट में पूरी हमने फैसलाबाद की मार्केट देखी है, बट इनका प्राइस, इनकी क्वालिटी किसी के पास भी नहीं है, सिर्फ इनके पास ही है। तो मैं सजेशन दूंगा, आपने जब भी बनवाना हो तो इधर से बनवा लें। जी फ्रेंड्स, आपने रिव्यू देख लिया भाई लोगों का। तो अब बताते हैं कि इसके अंदर स्पेक्स हमने कौन कौन सी इस्तेमाल की हैं। सबसे पहले बात करते हैं इसके अंदर हमने जो प्रोसेसर लगाया वो है Ryzen 5 8400F 6 कोर 12 थ्रेड वाला ये प्रोसेसर है, और AM5 का स्टार्टिंग लेवल का ये प्रोसेसर है जो कि 5600 5600X और 5700X को भी बीट करता है परफॉर्मेंस के अंदर। और प्राइस भी इसकी अच्छी है एज़ कम्पेयर टू अदर प्रोसेसर, जिसकी प्राइस आपको अच्छी मिलेगी, लेकिन बाकी एसेसरीज आपको इसकी हाई एंड मिल जाएंगी, जिसके अंदर आपकी DDR5 रैम लगेगी। प्रोसेसर इसके अंदर हमने यूज़ किया 29,000 का। इसके अलावा इसके अंदर हमने जो मदरबोर्ड इस्तेमाल किया वो है B650 मदरबोर्ड, गीगाबाइट की तरफ से आता है। 4 रैम स्लॉट के अंदर B650M के इसके अंदर आपको USB 3.0 2.0 HDMI DP पोर्ट्स के ऑप्शन मिल जाएंगे, और बाकी आपकी Ryzen 9 सीरीज़ की सारे प्रोसेसर ये ईजिली रन कर देगा। और मदरबोर्ड हमने इसके अंदर ऐड किया 36,000 का। थर्ड नंबर पे इसके अंदर हमने जो NVMe इस्तेमाल की वो 512 GB की NVMe चेक कर सकते हैं आप। ए डाटा का ये ब्रांड है, और बॉक्स पैक हमने NVMe लगा के दी है 1 ईयर वारंटी के साथ, ये वाली NVMe। और इसके अलावा रैम की बात करें तो 16 GB की रैम है। ये 5600 मेगाहर्ट्ज़ की रैम है जो कि न्यू ब्रांड न्यू है, बॉक्स पैक है, 1 ईयर वारंटी के साथ है। तो ज़्यादा बेसिकली चीज़ें हमने न्यू इस्तेमाल की हैं ताकि भाई को 1 ईयर की वारंटी भी मिल जाए और भाई सेटिस्फाइड भी रहें। इसके अलावा हार्ड की बात करें, हार्ड हमने इसके अंदर 1 TB इस्तेमाल की है, वो मिलेगी 6,000 रुपये की आपको। रैम 14,500 रुपये की, NVMe 11,500 रुपये की ऐड की है। इसके अलावा कूलर की बात करें तो इसके अंदर हमने थंडर का कूलर इस्तेमाल किया। थंडर बोरा 360 mm वाला कूलर है, वाइट कलर के अंदर, वाइट केस था और वाइट ही कूलर था, तो हमने वाइट कूलर ऐड करके दिया ताकि मैचिंग हो जाए, और इसकी प्राइस ऐड की है 16,500। इसके अलावा सप्लाई की बात करें तो हमारे पास आपको लास्ट वीडियो में बताया था कि न्यू स्टॉक आया MSI की पावर सप्लाई का, वो हमारे पास ये अवेलेबल है और यही सप्लाई लगा के दी है। बड़ी शानदार लुक का वाइट कलर के अंदर है, और बॉक्स पैक सप्लाई है, 1 ईयर वारंटी के साथ है। 80+ ब्रॉन्ज के अंदर 650 वाट सप्लाई, 4060 Ti 5060 Ti तक के आपके ग्राफिक कार्ड ये ईजिली रन कर देगी। ये हमारे पास लिमिटेड स्टॉक पड़ा है और अच्छे रेट में हम दे रहे हैं। 15,000 रुपये की बाई को पावर सप्लाई ऐड करके दी है। इसी प्राइस रेंज में आपको XPG की 650 वाट मिलती है, लेकिन MSI आपको पता है अच्छा ब्रांड है, ट्रस्टेड ब्रांड है, तो इसकी प्राइस भी आपको सेम ही देंगे हम XPG के इक्वल।
इसके अलावा केसिंग की बात करें तो हमने इसके अंदर जो केसिंग इस्तेमाल की है वो हमने ड्रीमर की केस इस्तेमाल की है। 4x इन्फिनिटी फैन, रिवर्स ब्लेड वाले जो फैंस हैं। और इसकी लुक चेक करें, थंडर इसी केस के साथ की केस आपको 25-26 हज़ार की दे रहा है विदाउट फैन, लेकिन हमने 4 फैंस के साथ ये केस बाइक को दी है 19,500 रुपये की। इसके अलावा लास्ट में इसके अंदर रह गया है ग्राफिक कार्ड आज किया है RTX 3070 MSI मैक एडिशन डुअल फैन के अंदर। इसके अंदर HDMI और DP पोर्ट्स के ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएंगे। ये ग्राफिक कार्ड 8 GB का है, DDR6 है, 256 बिट के अंदर ग्राफिक कार्ड आता है और हाई एंड ग्राफिक कार्ड है। भाई आपने जो भी काम करना है इसके ऊपर मल्टीपल टास्किंग कर सकते हैं, गेमिंग, एडिटिंग, रेंडरिंग, मूवी मिक्सिंग, ग्राफिक डिजाइनिंग एटसेट्रा, हर एक आप इसके ऊपर टास्क हाई से अल्ट्रा लेवल पे इस्तेमाल कर सकते हैं और बहुत ही शानदार कार्ड है। ये वाला कार्ड हमने इसके अंदर ऐड करके दिया है भाई को 95,000 का। हालांकि 3060 Ti 3060 का इवन के ये रेट चल रहा है, जो हमने 3070 का रेट भाई को कोड करके दिया है। आपको पता कार्ड की प्राइसेस जो है वो थोड़ी सी अप हुई है, इसकी वजह से ये तकरीबन 1,05,000 रुपये का कार्ड मार्केट में सेल आउट हो रहा है, लेकिन हमने 95,000 का पूरी बिल्ड के साथ भाई को पीसी रेडी करके दिया है ये। और इसका पूरा बजट तकरीबन 1,45,000 तक बन रहा था, वो भी डिस्काउंट के साथ, लेकिन हमने 140 तक 245 इसका बजट बन रहा था, लेकिन हमने 240 के अंदर पूरा पीसी रेडी करके दिया है भाई को, और वो भी डिस्काउंटेड प्राइस के साथ। वैसे मार्केट में आप इसका रेट ले लें तो आपको तकरीबन ये 260-265 तक इसका रेट मिलेगा, लेकिन हमने असद भाई के लिए जो पीसी रेडी किया है वो इनको रेट भी अच्छा दिया है और चीज़ भी इनको शानदार लगा के दी है, ताकि इसका जो प्रोडक्ट लेके जा रहे हैं उसकी लुक भी अच्छी हो और परफॉर्मेंस भी अच्छी हो। दोनों चीज़ों पे कंप्रोमाइज़ नहीं किया है, हर एक चीज़ ऐड करके दिया। साथ में फरहान भाई ने हमसे एक कीबोर्ड भी लिया है ब्लडी का, वो भी आपको दिखा देंगे, उसका आपको मैं शॉर्ट्स बना के दिखा दूंगा उसकी। तो वो साथ में ऐड करके 245 पूरा बजट बन रहा है भाई का विद कीबोर्ड और ये सारी एसेसरीज के साथ। अगर आपको भी कोई इस तरह का पीसी चाहिए, इस तरह की बिल्ड चाहिए, या इससे कम बजट में चाहिए, 1 लाख की चाहिए, 2 लाख की, 3 लाख की, 4 लाख की, कोई भी बिल्ड आपको चाहिए, आप रब्ता करके बाय कर सकते हैं। आपको इंशाल्लाह ताला रेट भी अच्छा मिलेगा और प्रोडक्ट भी अच्छी मिलेगी, और जिस तरह की आप चाहते हैं वो भी मिल जाएगी, या आपको सजेस्ट कर देंगे व्हाट्सएप पे कि इससे बेटर प्रोडक्ट ये है, इसकी परफॉर्मेंस ज़्यादा अच्छी है, अगर आप वो लेना चाहते हैं तो आप वो भी ले सकते हैं। डिलीवरी पूरे पाकिस्तान में अवेलेबल है। अच्छा जी, फरहान भाई और असद भाई हमारे पास आए थे ज़िला बिहाड़ी से, तो आगे भी पीसी जिन्होंने, जैसा कि इन्होंने बताया कि इन्होंने हमसे पीसी लिए हैं और इस बार भी इन्होंने हमसे ये पीसी बाय किया है। तो अगर आप भी कोई इस तरह की बिल्ड लेना चाहते हैं, आप विजिट कर सकते हैं हमारी शॉप पे, डेली प्राइस आइडिया गेमिंग स्टोर, और शॉप नंबर 22 बेसमेंट में हरम सिटी प्लाजा के अंदर हमारी शॉप है। फिजिकल आना चाहते हैं फिजिकल आ जाएं, अगर आप फिजिकल नहीं आ सकते, आप आउट ऑफ सिटी हैं और आपके लिए हमारी शॉप पे आना पॉसिबल नहीं है, तो फिर आप हमें कॉन्टैक्ट करके हमसे रब्ता कर सकते हैं। कैश ऑन डिलीवरी खत्म है, फुल पेमेंट आपको करनी पड़ेगी। कोई भी पीसी लेना, ग्राफिक कार्ड लेना या अदर कंपोनेंट आपको चाहिए, पावर सप्लाईज वगैरह, रैम्स वगैरह, कोई भी चीज़ लेनी, हर एक चीज़ आपको इसी स्टोर से मिलेगी और अच्छे रेट में मिलेगी। उम्मीद है आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।